सूफी इस्लामी बोर्ड के कौमी जनरल सेक्रेटरी शाह सैयद हसनैन ने हिंदुस्तानी सदर को एक खत लिखा है जिसमें उन्होंने पी एफ आई के मम्बरों की जानब से हिंदुस्तान के नौजवानों को दहशत गर्दी और मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मलूस करने और इस तंजीम की वजह से पैदा होने वाले इंतशार को ख़त्म करने के लिए तंजीम पर पाबंदी लगाने की दरख्वास्त की है इस खत में उन्होंने कहा है कि पी एफ आई के लोग अपने सियासी विंग एस डी पी आई के जरिए मुल्क के नौजवानों को जिहाद के नाम पर गुमराह कर रहे हैं और मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मलूस होने की तरगीब दे रहे हैं इस तंजीम पर झारखंड में भी पाबंदी आयद है और इसका नेटवर्क बदनाम जमाना दहशतगर्द तंजीम आई एस आई एस से भी जुड़ा है इसका ताल्लुक तुर्की की अलकायदा नवाज़ तंजीम आई एच एच से भी है आखिर में उन्होंने जोर दिया है कि समाज दुश्मन सरगर्मियों में मसरूफ पी एफ आई पर पूरे हिंदुस्तान की सतह पर पाबंदी आयद की जानी चाहिए और मुनासिब कार्रवाई की जानी चाहिए